نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذ قال يوسف لابيه يا ابتي اني رايت احد عشر كوكبا والشمس والقمر رايتهم لي ساجدين صدق الله العظيم وقال تعالى في شان حبيبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد وعلى اله واصحابه وبارك وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حاضرین گرامی ہفتہ واری تفسیر قرآن میں ہم حاضر ہیں اور سورہ یوسف کی سلسلہ وار تفسیر چل رہی ہے تین آیات ہماری گزر چکی تھیں آج چوتھی آیت کی تلاوت کی گئی ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس واقعے کو یاد کیجئے جب یوسف نے اپنے باپ سے کہا تھا یہاں سے اصل ان کا قصہ شروع ہو رہا ہے جب یوسف علیہ السلام نے اپنے والد سے اپنے باپ سے کہا کہ اے ابا جان میں نے خواب میں دیکھا گیارہ ستارے سورج اور چاند یہ میں نے دیکھا خواب کے اندر کس حالت میں دیکھا رأیتہم لی ساجدین میں نے اس حالت میں دیکھا کہ یہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں بس اتنا خواب یوسف علیہ السلام کا تھا بچپن میں آپ نے خواب دیکھا گیارہ ستارے آپ کو سجدہ کر رہے ہیں سورج آپ کو سجدہ کر رہا ہے چاند آپ کو سجدہ کر رہا ہے بس یہ خواب ہے اور انہوں نے اپنے والد سے یعنی یعقوب علیہ السلام سے یہ خواب بیان کیا دیکھیے جو خواب کی تعبیر جانتے ہیں ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ خواب میں کیا اشارہ مل رہا ہے اور کیا بات اس کے اندر اللہ بتانا چاہتا ہے خواب کی تعبیر ہر ایک کو معلوم نہیں ہوتی ہر ایک کے پاس اس کا علم نہیں ہوتا اور ہر ایک کو خواب کی تعبیر پوچھنا بھی نہیں چاہیے ہم یہ سمجھتے ہیں کوئی حافظ ہے مولانا ہے مفتی ہے تو یہ خواب کی تعبیر بھی جانتے ہوں گے ان کے سامنے خواب کا بیان کریں گے تو وہ خواب کی تعبیر بتائیں گے ایسا نہیں ہو سکتا ہر حافظ عالم مفتی خواب کی تعبیر نہیں بیان کر سکتا خواب کی تعبیر کا علم الگ ہے جس کے پاس وہ علم ہو اسی کو خواب بولنا چاہیے اسی سے خواب کی تعبیر لینا چاہیے ٹھیک ہے میرا اپنا ذاتی اور اپنا پرسنل یہ ہے کہ کوئی بھی آ کر جب خواب سناتا ہے اور اس کی تعبیر پوچھتا ہے تو میں اس کو کبھی تعبیر نہیں بتاتا ہاں اکا دکا کبھی اگر کچھ بات سمجھ میں آتی ہے تو بتا دیتا ہوں لیکن عموماً میرا طریقہ اور مزاج یہ ہے کہ میں خواب کی تعبیر نہیں بتاتا صاف کہہ دیتا ہوں کہ میں تعبیر نہیں بتا سکتا میرے پاس وہ علم نہیں ہے تو خواب کی تعبیر کا علم ایک الگ ہوتا ہر کوئی وہ خواب کی تعبیر نہیں بتا سکتا اب یہ خواب کیا ہے خواب کا کانسیپٹ کیا ہے خواب کا فلسفہ کیا ہے اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں پہلے تو یہ بات ذہن نشین کر لیجئے اور اپنے ذہنوں میں اس بات کو بٹھا لیجئے کہ ہر خواب کی تعبیر نہیں ہوتی ہر خواب کی تعبیر ہونا کوئی ضروری نہیں ہے بعض خواب ایسے ہوتے ہیں جو ہمارے پیٹ کی خرابی کی وجہ سے آ جاتے ہیں کوئی پیٹ بھر کر کھانا کھا لے تو معدہ چونکہ بھاری ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے اس کو خواب آتے ہیں بعض خواب ایسے ہوتے ہیں کہ دن بھر جو ہماری مصروفیت رہتی ہے اسی مصروفیت سے متعلق کوئی خواب آتا ہے بعض خواب ایسے ہوتے ہیں کہ سوتے وقت ہم کچھ سوچتے تھے اور اس کے مطابق اس سوچ کے مطابق خواب آتا ہے تو ان خوابوں کی کوئی تعبیر نہیں ہوتی پریشان نہیں ہونا کہ ایسا کیسا خواب آ گیا ان کی کوئی تعبیر نہیں ہوتی بعض خواب ایسے ہوتے ہیں کہ حقیقتاً ان کی تعبیر ہوتی ہے اس کا ایک معنی الگ ہوتا ہے دوسری بات یاد رکھنے والی یہ ہے کہ خواب میں جو دیکھتے ہیں وہ حقیقت نہیں ہوتا خواب میں کسی نے آگ دیکھ لیا کہ میں آگ میں جل رہا ہوں پریشان ہو کر اٹھ گیا کہ میں آگ میں جل رہا ہوں وہ حقیقت نہیں ہے خواب میں کوئی دیکھ لیا کہ میں جھاڑوں میں پہاڑوں میں گلشن میں باغ میں سیر کر رہا ہوں پانی پی رہا ہوں وہ حقیقت نہیں ہے حقیقت الگ ہوتا ہے خواب الگ ہوتی ہے لہٰذا حقیقت اور خواب یہ دونوں جدا جدا چیزیں ہیں ہم خواب میں جو دیکھتے ہیں ایگزیکٹ وہ مراد نہیں ہوتا اور خواب میں بسا اوقات ایسی چیزیں ہم دیکھ لیتے ہیں جو حقیقت میں امپاسبل ہے حقیقت میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی موجود ہی نہیں رہتا حقیقت میں وہ کام ہوتا ہی نہیں وہ ہم خواب میں دیکھ لیتے ہیں جیسے کہ یوسف علیہ السلام نے دیکھ لیا حقیقت میں ستارے اللہ کو سجدہ کرتے ہیں اللہ کے سوا کوئی دوسرا معبود نہیں ہے نا اللہ کو سجدہ کرتے ہیں ستارے سورج بھی اللہ کو سجدہ کرتا ہے چاند بھی اللہ کو سجدہ کرتا ہے حقیقت کے خلاف خواب دیکھ لیا یوسف علیہ السلام نے کیا دیکھا حقیقت کے خلاف خواب دیکھ لیا
जब आपके वालिद गिरामी को ये ख्वाब बताया तो आपने ये नहीं कहा कि अई यूसुफ़ ये हकीकत के ख़िलाफ़ तुमने कैसे ख्वाब देख लिया, हकीकत में ये इम्पॉसिबल है, क्या तुम अपने आप को खुदा के बराबर समझते हो या खुदा के बराबर कर लिए, गुस्ताख खुदा बन गए, खुदा की गुस्ताखी कर दिए, ऐसा नहीं बताया। हमको चूँकि ख्वाब की ताबीर का इल्म नहीं होता लिहाजा हम किसी का ख्वाब सुनकर फ़ौरन उसको गुस्ताख काफिर मुर्तद बनाते तुले हुए रहते हैं। कोई ख्वाब में देख लिया आका अलैहिस्सलाम को के यूँ फरमा रहे हैं और बेदार होकर अगर वो कहे कि मैंने ख्वाब में हुजूर को यूँ फरमाते हुए सुना तो फौरन हम गुस्ताखी का फतवा लगा देते हैं कि हुजूर की तरफ ऐसी बात कैसे मंसूब कर दी आपने। अब देखिए यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने जो ख्वाब देखा वो हकीकत में पॉसिबल है क्या? नहीं है। एक ऐसा ख्वाब देखा जो हकीकत में मुमकिन ही नहीं है, लेकिन ख्वाब देखा उन्होंने उसकी ताबीर अलग है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ख्वाब अलग होता है, ताबीर अलग होती है। ख्वाब पर फतवा लगाया नहीं जाता, ख्वाब पर कोई हुक्म लगाया नहीं जाता, उसकी जो ताबीर ली जाती है उसको सामने रखा जाता है। हमारे और आपके इमाम इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ख्वाब देखा। ख्वाब में आपने देखा कि आका अलैहिस्सलाम का मज़ार अक़दस है और मज़ार अक़दस खुला हुआ है, आपके हड्डियाँ मुबारक बिखरे पड़े हैं और आप उनको जमा कर रहे हैं। ये कौन ख्वाब देख रहे हैं? हमारे इमाम ख्वाब देख रहे हैं कि आका अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक की हड्डियाँ मुबारक बिखरी पड़ी हुई हैं और आप उधर से इधर से जमा कर रहे हैं। हालांकि हदीस की किताबों में वाज़ह तौर पर बात आ गई है कि नबी का जिस्म सलामत होता है, अल्लाह ने ज़मीन पर हराम कर दिया है नबी के जिस्मों को खाना, नबी का जिस्म कब्र में सलामत होता है। आपने ख्वाब देखा कि जिस्म की हड्डियाँ मुबारक मुंतशिर है और आप उसको एक जगह कर रहे हैं, तो हकीकत के ख़िलाफ़ ख्वाब देखा ना, तो क्या आपको गुस्ताख रसूल का फतवा लगाएंगे? इमाम आज़म को कहेंगे कि आप गुस्ताख रसूल है, कैसा आप रसूल के बारे में ऐसा ख्वाब कैसा देख लेते हैं, बताएंगे? हदीस की दुनिया में सबसे बड़े इमाम इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने ख्वाब देखा कि आका अलैहिस्सलाम बैठे हुए हैं और आपके जिस्म मुबारक पर मक्खियाँ बैठ रही हैं और आप मक्खियों को दूर कर रहे हैं। जब बेदार हुए ख्वाब सुनाया, किसी ने फतवा नहीं लगाया कि गुस्ताख रसूल है। हुजूर की ज़िंदगी में कभी आप पर मक्खी नहीं बैठी, कभी आपके जिस्म पर मक्खी नहीं बैठी। गंदगी पर बैठती है मक्खी, नूर पर और पाक और तय्यब और ताहिर पर मक्खी बैठा नहीं करती। पाकीज़ा चीज़ पर मक्खी नहीं बैठती, गंदगी पर बैठती है। आका अलैहिस्सलाम के ऊपर कभी मक्खी नहीं बैठी, लेकिन ख्वाब देख रहे हैं कि मक्खियाँ बैठ रही हैं और मक्खियों को आप दूर कर रहे हैं। इमाम बुखारी, तो हकीकत के ख़िलाफ़ ख्वाब देखा और हुजूर के मुताबिक ख्वाब देखा, किसी ने गुस्ताखी का फतवा नहीं लगाया। ये ख्वाब की ताबीर अलग थी। इमाम आज़म ने जो ख्वाब देखा कि हड्डियों को जमा कर रहे हैं, उससे मुराद आपकी सुन्नतें अलग अलग हो गई थी। हड्डियों से क्या मुराद था? आपकी सुन्नतें जुदा जुदा हो गई थी। फ़िका के जो मसाइल थे, शरीयत के अहकाम थे, वो मुंतशिर थे। इमाम आज़म ने सबको एक जगह जमा करके एक हनफी फ़िका मुदव्वन करके उम्मत के सामने पेश कर दिया। ये थी उसकी ताबीर। और इमाम बुखारी ने जो ख्वाब देखा कि मक्खियों को दूर कर रहे हैं, उससे मुराद गलत गलत अहादीस, गलत गलत बातें जो हकीकत में हुजूर ने नहीं फरमाया, लोगों ने मशहूर कर दिया कि हुजूर ने ऐसा फरमा दिया है, तो गलत बातें कई मंसूब हो गई आका अलैहिस्सलाम की तरफ। इमाम बुखारी तहकीक करके, उसूल मुदव्वन करके, और इमाम बुखारी मेहनत करके वो गलत बातों को आका अलैहिस्सलाम से दूर कर रहे हैं और सही अहादीस का एक मजमूआ बुखारी शरीफ की शक्ल में उम्मत के सामने पेश कर रहे हैं। ये उसकी ताबीर है। तो पता चला कि ख्वाब अलग होता है, ख्वाब की ताबीर अलग होती है। ख्वाब सुनते ही ख्वाब पर फतवा नहीं लगाना, बल्कि ज़रा सा गौर करना कि इसकी ताबीर क्या हो सकती है, इसकी ताबीर क्या हो सकती है। अब हमारे हिंदुस्तान के अंदर मैं बता रहा हूँ आपको, हिंदुस्तान के अंदर एक मदरसा है, नाम लेना मैं मुनासिब नहीं समझता, एक मदरसा है हिंदुस्तान के अंदर, बड़ा मशहूर मदरसा है। वहाँ के किसी बड़े साहिब ने ख्वाब देख लिया कि आका अलैहिस्सलाम ख्वाब में आए हैं और उर्दू में बात कर रहे हैं। आका अलैहिस्सलाम उर्दू में ख्वाब में बात कर रहे हैं। अब उन्होंने आका अलैहिस्सलाम से सवाल किया ख्वाब के अंदर, क्या सवाल किया? सरकार आप तो अरबी ज़बान के हैं, अरबी बोलने वाले हैं, अरबी है, उर्दू ज़बान में कैसे बात कर रहे हैं? तो ख्वाब में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं उर्दू में इसलिए बात कर रहा हूँ और मुझे उर्दू इस वजह से आई है जब से ये मदरसा लगा है। मदरसे का नाम लेकर कहा, मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, मदरसे का नाम लेकर कहा कि जब से ये मदरसा लगा मुझे उर्दू आ गई है। बस ये ख्वाब है, ये ख्वाब है, देखा उन्होंने। जब उन्होंने बेदार होकर ये ख्वाब बयान किया, लोगों ने गुस्ताखी का फतवा लगा दिया। देखो गुस्ताख रसूल है, सरकार दो आलम को क्या ज़रूरत है ये मदरसे से पढ़ने की ज़रूरत है? सरकार तो सारी कायनात को पढ़ाने वाले हैं, वो अल्लाह के शागिर्द है, अल्लाह उनको पढ़ाता है, मखलूक में किसी से पढ़ते नहीं हैं, सरकार के गुस्ताख है, ये मदरसे से सरकार पढ़े हैं। अरे भाई, इसकी ताबीर भी तो होगी।
ख्वाब है ना, ताबीर तो नहीं है ना। ताबीर क्या है इसकी? ताबीर इसकी ये है, सरकार ने जो फरमाया जब से ये मदरसा लगा मुझे उर्दू जबान आ गई, मतलब ये है कि मेरे अहादीस और मेरी सुन्नतें अरबी जबान में थी, जब ये मदरसा लग गया तो यहाँ मेरे जबान यानी मेरे अहादीस को, मेरे इरशादात को, मेरे अकवाल को उर्दू में तर्जमा करके उम्मत के सामने पेश किया जाने लगा। तो गोया आका अलैहिस्सलाम ने उर्दू में कहा। अब देखिए, हम कहते हैं हुजूर ने इरशाद फरमाया आमाल का दारोमदार नीयत पर है, हुजूर ने उर्दू में बोला, हम क्या बोलते हैं? हुजूर ने फरमाया सलाम, कलाम करने से पहले सलाम करो, ये हुजूर का इरशाद है। हुजूर ने उर्दू में फरमाया क्या? लेकिन हम बोलते हैं उर्दू में बोलते हैं हुजूर ने ऐसा बोला कि बात करने से पहले सलाम करो, तो हुजूर ने उर्दू में तो नहीं कहा, हम उर्दू में बोलते हैं, तो गोया हदीस को उर्दू जबान आ गई, हदीस जो अरबी में थी उसको उर्दू आ गई है, वो उर्दू के खालब में आ गई है, उर्दू के ज़बान में आ गई है। तो आका अलैहिस्सलाम वो बोलना चाहते थे जब से ये मदरसा लगा मुझे उर्दू आ गई, का मतलब ये है कि मेरे अहादीस और मेरे इरशादात, मेरे तालीमात, मेरी सुन्नतें उर्दू में शाये होने लगी हैं। ये ताबीर होती है ख्वाब की, ये हर एक को पता नहीं चलता। तो मुतलक ख्वाब सुनकर आप फतवा नहीं लगाएंगे कि हुजूर का गुस्ताख है, फ़लाँ है, वो है, बल्कि आप उसकी ताबीर भी दरियाफ़्त करेंगे। ठीक है, किसी ने अगर ख्वाब में देख लिया कि आका अलैहिस्सलाम पर्दा फरमा चुके हैं और जनाजा मुबारक जा रहा है, पर्दा फरमा चुके हैं, ख्वाब देख लिया, और अगर कोई ये ख्वाब बयान कर दे किसी को, तो उस पर आप कुफ्र का फतवा, मुर्तद होने का फतवा, गुस्ताख़ रसूल का फतवा नहीं लगाएंगे। आका अलैहिस्सलाम को अगर कोई विसाल फरमाते हुए ख्वाब में देख लिया, उसकी ताबीर ये होती है कि उस इलाके में, उस महल्ले में आका अलैहिस्सलाम का दीन मर चुका है, दीन मर चुका है। आका अलैहिस्सलाम का अपना विसाल ख्वाब में हुआ, लेकिन ताबीर क्या है उसकी? दीन मर चुका है, दीन का जनाजा निकल रहा है। तो आका अलैहिस्सलाम नज़र आते हैं, आपका नज़र आना बरहक है। आका ने फरमाया शैतान हर एक की सूरत लेकर ख्वाब में आ सकता है, लेकिन मेरी सूरत लेकर ख्वाब में नहीं आएगा। तो जो आका को देखता है ख्वाब में, वो ज़रूर आका ही को देखता है, लेकिन जिस हाल में देखता है वो हाल हकीकत नहीं होती, उसकी ताबीर कुछ अलग होती है, उसकी ताबीर कुछ अलग होती है। अब मैं आखिरी बात बयान करता हूँ, बड़ी यानी ऐसी बात है कि गौर से सुनने वाली बात। एक साहब ने ख्वाब देख लिया, मैं किसी की तायीद नहीं कर रहा हूँ, किसी की तस्दीक नहीं कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि जो हजरत ये ख्वाब देखे हैं, अगर हकीकत में देखे हैं तो ये उसकी ताबीर बनती है, अगर हकीकत में नहीं देखे हैं, झूठ बोले हैं, तो उनके झूठ का बवाल उनके कंधों पर, उनके सर पर है, उनके ज़िम्मे है। लेकिन सच अगर है तो सच होने की सूरत में ये तावील हो सकती है। हाल हाल में एक साहब ने ख्वाब देखा, उनका नाम भी मैं लेना मुनासिब नहीं समझता, ख्वाब देखा उन्होंने कि आका अलैहिस्सलाम के जिस्म अक़दस पर नामुनासिब लिबास है, यानी साफ़ सुथरा लिबास नहीं है, ऐसा लिबास है आका अलैहिस्सलाम के जिस्म अक़दस पर, बयान करने के लिए भी हमको संभल कर बोलना पड़ रहा है, तो ऐसा है। और आका अलैहिस्सलाम हर घर के पास तशरीफ़ ले जा रहे हैं ताकि वो घर वाले कुछ दे दें, और हर घर से आपको इनकार मिल रहा है कि हमारे पास कुछ नहीं है आपको देने के लिए, जाइए। आप आगे बढ़ रहे हैं, दूसरे घर पर जा रहे हैं, वहाँ भी कुछ नहीं मिल रहा। अब ये ख्वाब आप बयान कर दिए, ख्वाब बयान करते ही एक समंदर बपा हो गया, एक तूफ़ान बपा हो गया कि गुस्ताख रसूल है, हुजूर को ये बना दिया, हुजूर को वो बना दिया, इसकी क्या ताबीर है? किसी ने दरियाफ़्त नहीं किया। ख्वाब में जो देखते हैं वो हकीकत नहीं होता। अभी यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा, क्या ये हकीकत है? क्या वाकईतन सूरज यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को सजदा करता है? वाकईतन सितारे यूसुफ़ को सजदा करते हैं अलैहिस्सलाम? वाकईतन चाँद यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को सजदा करता है? वो तो अल्लाह को सजदा करते हैं। ख्वाब हमेशा हकीकत के खिलाफ ही नज़र आता है, ताबीर उसकी अलग होती है। इन्होंने ये जो ख्वाब देखा कि आका अलैहिस्सलाम हर घर पर जा रहे हैं कुछ लेने के लिए, लेकिन कोई देने के लिए तैयार नहीं है, हर घर से इनकार मिल रहा है, इसकी ताबीर ये है कि आका अलैहिस्सलाम का दीन, आका अलैहिस्सलाम की सुन्नतें हर घर पर दस्तक दे रही है कि मुझे अपना लो, मुझे इख्तियार कर लो, मुझ पर अमल करो। आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत की तरफ और आपके दीन की तरफ कोई तवज्जो देने वाला नहीं है, नाकाम लौटा दिया जा रहा है सुन्नतों को और दीन को। आज मुसलमानों का क्या हाल है? कौन सा मुसलमान 100% दीन पर अमल कर रहा है? कौन सा मुसलमान 100% सुन्नतों पर अमल कर रहा है? तो गोया सुन्नतें आ रही है हमारे दरवाजे पर, लेकिन हम सुन्नतों को धुतकार कर आगे बढ़ा रहे हैं कि हम तुमको कबूल नहीं कर सकते। अल्लाह का दीन आ रहा है, आका अलैहिस्सलाम का दीन आ रहा है हमारे घर के दरवाजे पर, हम दीन को आगे बढ़ा रहे हैं कि हम दीनदार नहीं बन सकते, आप आगे जाइए। तो दीन को आका अलैहिस्सलाम की सूरत में पेश किया गया ख्वाब के अंदर। तो जो ख्वाब में आका को देखते हैं, कभी आका की सुन्नतें मुराद होती है, कभी आका का दीन मुराद होता है, अलग अलग ताबीरात होते हैं। लिहाजा ख्वाब का इनकार नहीं करना किसी का,
कोई ख्वाब में कैसा भी ख्वाब क्यों ना देखे, इनकार नहीं करना कि तू झूठ बोल रहा है, ये ख्वाब तूने नहीं देखा, इनकार नहीं करना, बल्कि उसकी ताबीर क्या है वो दरियाफ्त करने की कोशिश करना चाहिए। दो चार ऐसे मिसालें मैं आपको दिया कि दिखने में ये ख्वाब बड़े ख़तरनाक है, किसी ने देख लिया आकल इस्लाम की हड्डियों को जमा कर रहे हैं, किसी ने देखा आकल इस्लाम के जिसमें मुबारक पर मक्खियाँ बैठ रही है जी, किसी ने देख लिया कि आकल सलाम के साथ ये मामला हो रहा है, लेकिन ताबीर क्या है उसकी, ताबीर बिल्कुल मुख्तलिफ है। और ताबीर में कोई गुस्ताखी नहीं है, ताबीर में कोई कुफ्र नहीं है, ख्वाब में गुस्ताखी और कुफ्र ज़रूर नज़र आ रहा है। तो ख्वाब सुनते ही फतवा नहीं लगा दिया करना, बल्कि उसकी ताबीर दरियाफ़ करना, जिस तरह के आगे याकूब अलैहिस्सलाम फिर उसकी ताबीर बयान करते हैं। आगे जब यूसुफ अलैहिस्सलाम बचपना गुजर जाता है, बड़े हो जाते हैं, बड़े होने के बाद 40 साल के बाद जब वो ख्वाब की ताबीर हकीकत में बदल जाती है, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम कहते हैं ऐ अब्बा जान, ये मेरे ख्वाब की ताबीर है, अल्लाह ने इसको सच करके बता दिया है। तो ख्वाब कुछ अलग देखा था आपने, ताबीर उसकी कुछ अलग थी। तो आज के दर्स का खुलासा ये निकला कि ख्वाब का इनकार नहीं करना, और ख्वाब में जो नज़र आता है उसकी ताबीर मालूम करने की कोशिश करना, मुतलक ख्वाब के ऊपर कोई फतवा नहीं लगाना। और हर ख्वाब की ताबीर नहीं होती, बाज़ ख्वाबों की ताबीर होती है। और हदीस में आता है अल्लाह ने नबूवत का दरवाज़ा बंद कर दिया, लेकिन ख्वाबों का और बशारतों का सिलसिला जारी रखा। जो नेक ख्वाब होते हैं वो नबूवत का 46वां हिस्सा है। नबूवत को अगर 46 हिस्सों में अगर तकसीम कर देंगे तो एक हिस्सा नबूवत का, एक हिस्सा नेक ख्वाब है। तो नेक ख्वाब जो है औलिया को, ईमान वाले बंदों को आया करता है, उसमें मुस्तकबल की बातें भी बयान की जाती है, उसमें इस दुनिया के हालात भी बयान किए जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ये ख्वाब बंदों को देते हैं, उसकी ताबीर मुख्तलिफ होती है। अल्लाह ताला हम सबको दीन का सही फहम अता फरमाए, सही समझ बूझ अता फरमाए, कुरान मजीद से रोशनी हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।